हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एस एन फार्मा। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ न्यू मेडिसिन जिसका नाम है क्लियर कोल्ड। ये एक कैप्सूल है। आज हम इसके बारे में बताने वाले हैं, इसका यूजेस और थोड़े बहुत साइड इफ़ेक्ट। इसका यूजेस है, इसके नाम से समझ में आ रहा है। क्लियर कोल्ड बोले तो ठंडी के लिए यूज़ हो गया, फ्लू के लिए यूज़ हो गया, एलर्जी हो गया उसके लिए यूज़ हो गया होता है। और हाँ, थोड़ा बहुत सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही हो तो अब इसका यूज़ करते हैं। और इसके साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं यूज़ करने पर ज़्यादा, या फिर डॉक्टर के विदाउट कंसल्ट के, जैसे कि सर दर्द होना, उल्टी जैसे लगना, थकावट महसूस होना, पेट में दर्द होना, या फिर स्किन पे एलर्जी हो जाती है। क्लियर कोल्ड कैप्सूल की प्राइस है 32 रुपीज़। फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए मेडिसिन के साथ।